नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन क़त्ल अल-अर्बआ, 4 चीजों को कत्ल करने से मना कर दिया। अन्नम्ल वन्नहल वल्हुदहुद वस्सुरद, चींटी को मत मारो, उसकी टांग भी टूटी हुई थी, उसने अपनी कौम की खैर खाई की थी और कहा था या अय्युहन नम्लु दुखुलू मसाकिनकुम ला यहतिमन्नकुम सुलैमान व जुनूदुहु वहुम ला यशऊरून। छोटी सी चींटी के अंदर खैर खाई कितनी है, हालांकि उसको तो नजर आ गया, लेकिन उसने कहा कि बाकी चींटियां कहीं मर न जाए। जो खैर खा होता है, हो सकता है उस वक्त चींटियां कोई खाना पीना इकट्ठा करने निकली होंगी, गलत काम के लिए नहीं गई होंगी, लेकिन क्यों कहा कि चींटियों तुम बिल्लों में चले जाओ कि इस वक्त ये काम ना करो, क्योंकि तुमसे बड़ी बड़ी चीजें आ रही हैं। सुलेमान अलैहिस्सलाम और उसके लश्कर को पता नहीं है, वो तुम्हें रौंद देंगे। उसकी सोच देखिए, इस खैर खाई की बुनियाद पे क्या उन चींटियों ने आगे से जवाब दिया? तुम इतनी अक्लमंद होती तो तुम्हारी टांग ही टूटी होती। फौरन बिल्लों में चली गई, वो ताने नहीं देती, उन्होंने इस बात को माना। रब ताला ने सूरत नमल नाम ही चींटियों की सूरत रख दिया है, चींटी को न मारो। जब एक पैगंबर ने जब चींटी काटी तो वहां आग लग गई, तो अल्लाह जलाल ने फरमाया मेरे पैगंबर तूने एक ऐसी उम्मत को मार दिया जो अल्लाह को याद करती है। शहद की मक्खी को मत कत्ल करो, कुल्लु ज़ुबाबि फिन्नारि इल्ला नहल, सहीहुल जामे की रिवायत है सारी मक्खियां जहन्नम में जाएंगी, सिर्फ शहद की मक्खी जन्नत में जाएगी। इसका काम क्या है? काम यह है खैर खाई शहद बनाती और जिसमें अल्लाह ने शिफा रखी। और हुदहुद को कत्ल ना करो, ये छोटा सा परिंदा किस तरह ये यरूशलेम से, किस तरह ये शाम से निकलता है, यमन सना तक पहुंचता है, 2000 किलोमीटर का फासला है, 4 चक्कर लगाए। छोटे से परिंदे ने तौहीद समझाने के लिए 8000 किलोमीटर सफर किया। क्यों किया? देखा कि वहां औरत की पूजा कर रहे हैं, सूरज की पूजा कर रहे हैं, औरत को अपना जिम्मेदार बनाए बैठे हैं। अल्लाह जुल जलाल ने इस खैर खाई की बुनियाद पे, और वैसे भी ये अपाची होता था, अल्लाह ने इसको इतनी नजर तेज दी है, ये जमीन के नीचे भी बयान करने वाले बयान करते हैं पानी को देख लेता है। तो ये और सूरत, ये सुर्ख रंग की दुम वाला ये परिंदा छोटे छोटे हशरात को बचाता है, मेंढक न खा लें, ये भी खैर खा है, इसलिए उसको मारने से मना कर दिया।